नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, नींद सभी को प्यारी होती है और खास करके रात की नींद। पूरे दिन थक हार कर जब हम रात को सोने जाते हैं तो हम एक अच्छी, गहरी और आरामदायक नींद का ख्वाब देखते हैं, लेकिन उस ख्वाब में डूबने के सफर में अगर किसी के खर्राटे हमें तंग करे तो इस टाइम पे आप बस चिड़चिड़ापन और एक उलझन महसूस करते हैं कि क्या सो जाएं या अपने साथी को कैसे चुप कराएं या फिर आपके पास सो रहे व्यक्ति को जगा दें और फिर खुद सो जाएं। दोस्तों, ये हर दूसरे घर की परेशानी है। हर घर में कोई ना कोई जरूर ऐसा होता है जिसे खर्राटे आने की परेशानी होती है, लेकिन ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसमें खर्राटे करने वाले व्यक्ति से ज्यादा उसके आसपास के लोग ज्यादा परेशान रहते हैं। दोस्तों, अगर आपको या आपके किसी परिचित को खर्राटे लेने की आदत है तो आज के इस वीडियो में हम आपको खर्राटे के कुछ घरेलू इलाज बताएंगे और साथ ही साथ ये क्यों आते हैं और इसके कारण क्या है वो भी जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल आयुर्वेद आरोग्य औषधि को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और हमारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को भी दबाएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों और फैमिली के साथ इसे शेयर और लाइक भी जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, कुछ लोगों को अगर खर्राटे लेते समय थोड़ा हिला दिया जाए तो उनके खर्राटे बंद हो जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जिन्हें चाहे नींद से जगा दो लेकिन फिर दोबारा सोते ही उनके खर्राटे शुरू हो जाते हैं। कभी कभी खर्राटे लेने वाला व्यक्ति भी बुरे सपने या दम घुटने के कारण अचानक रात के बीच में उठ जाते हैं और सांस लेने में असमर्थ होते हैं, जो कि एक सीरियस मेडिकल कंडीशन है जहां उस व्यक्ति का दम इतना अधिक घुट जाता है कि हवा उनके फेफड़ों तक नहीं जा पाती है और जिसके परिणाम स्वरूप वो अचानक घुटन महसूस करते हैं, जिसे स्लीप एपनिया कहा जाता है। ऐसा होने पर एक डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए क्योंकि इसे अनदेखा करना उस व्यक्ति की सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है। आमतौर पर जब भी हम सोने जाते हैं हमारे गले और गर्दन की मांसपेशियों को आराम मिलता है, जिससे एयरवेज या वायु मार्ग संकीर्ण या छोटा हो जाता है, जिससे हवा को बाहर धकेलना पड़ता है और इसी टाइम पर हर सांस के साथ हमारे वायु मार्ग या गले के सॉफ्ट टिश्यूज में कंपन और खड़खड़ाहट होती है और इसी कंपन और खड़खड़ाहट को आम भाषा में खर्राटे कहा जाता है। दोस्तों, दुनिया में 35 से 40 वर्ष से अधिक आयु के हर 4 में से एक व्यक्ति इस समस्या से पीड़ित हैं। 45 से 50% पुरुष और 35% महिलाएं। खर्राटे स्वास्थ्य की दृष्टि से भी हानिकारक होते हैं क्योंकि ये कुस्वप्न, थकान, चिड़चिड़ेपन, सांस लेने में तकलीफ और दिल की बीमारियों जैसे रोगों के निकट भविष्य में होने का एक संभावित संकेतक होते हैं। खर्राटे के प्रकार और उनके होने के कारण ये मूल रूप से 3 प्रकार के होते हैं। पहला, बंद मुंह से खर्राटे लेना। ये ज्यादातर जीभ या नाक से जुड़ी समस्याओं या एलर्जी के कारण होता है। इससे राहत पाने के लिए आप सोने से पहले अपनी नाक और जीभ को साफ कर सकते हैं। दूसरा, खुले मुंह से खर्राटे लेना। ये ज्यादातर गले के ढीले टिश्यूज के कारण होता है और इसे ठीक करने के लिए कभी कभी सर्जरी या मेडिकल हेल्प की आवश्यकता होती है। तीसरा, अपनी पीठ के बल या सीधा सोने पर सोते समय हल्के खर्राटे लेना। ये ज्यादातर आपकी सोने की पोजीशन से संबंधित होता है, जिससे राहत पाने के लिए आप बस दाएं या बाएं करवट लेकर सो जाएं। दोस्तों, इन प्रकार के खर्राटों में से अधिकांश को ठीक करना आसान है और ज्यादातर केसेस में आपको अपनी खर्राटों की आदत को सफलतापूर्वक दूर करने के लिए बस आगे इस वीडियो में बताए गए सुझावों में से जो आपके लिए उचित हो यूज करना होगा। जीवन शैली से जुड़े बदलाव। दोस्तों, ये कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस आपके खर्राटों को तुरंत हल कर देंगे या उन्हें काफी हद तक कम कर देंगे। पहला, स्वस्थ आहार खाएं। दूध के उत्पादों, तले हुए और चॉकलेट आदि से बचें। विशेष रूप से रात के समय कोल्ड ड्रिंक, टी, कॉफी और आइसक्रीम आदि का सेवन करने से बचें। दूसरा, अगर आपका वजन बढ़ा हुआ है या आप मोटापे से ग्रसित हैं तो अपने विंड पाइप में जमा फैट को कम करने के लिए अपना वजन कम करने की कोशिश करें, जो खर्राटों को दूर करने में मदद करते हैं। तीसरा, खर्राटे की समस्या वाले लोगों को अपने सिर को उनके शरीर से ऊंचा करके सोना चाहिए। सोते वक्त अपने तकिए को ऊपर उठाने से आपकी जीभ और गले के बीच चिकना वायु मार्ग बन जाता है, जिससे कि हवा आसानी से पास हो सकती है। चौथा, हर सुबह और रात को सोने से पहले नमक के पानी से गरारे करना भी मददगार होता है। पांचवा, सोने से पहले नाक और जीभ की सफाई करना भी खर्राटों से राहत दिलाता है। छठा, रात को हल्का भोजन ही करें और सोने से पहले 1 गिलास गुनगुना पानी पिएं। सातवां, धूम्रपान, शराब और कैफीन आदि को बंद कर दें क्योंकि ये सभी गले की वायु मार्ग में सूजन और ढीले टिश्यूज को बढ़ाते हैं, जिससे कि खर्राटे भी बढ़ते हैं। अगर ऐसा करना मुश्किल हो तो कम से कम सोने से 4 घंटे पहले तक इन सभी का सेवन करने से बचें। आठवां, आप जिस पोजीशन में सोते वक्त खर्राटे लेते हैं उस स्थिति को बदलने की कोशिश करें और अपनी पीठ के बजाय ज्यादातर अपनी दाईं या बाईं तरफ ही सोने की कोशिश करें, जो कि खर्राटों को कम करने में अधिक सहायक माना जाता है। 9वां, अपने कमरे और बिस्तर को नियमित रूप से साफ रखें क्योंकि एलर्जी के कारण नेजल पैसेजेस की सूजन होती है, जो खर्राटों के होने में एक अहम भूमिका निभाता है और इनके होने का एक मुख्य कारण डस्ट एलर्जी भी है।
10वां, दोस्तों नियमित कपालभाति, अनुलोम विलोम और उज्जाई जैसे प्राणायाम करने से आपके गले की मांसपेशियां मजबूत बनती हैं, जिससे खर्राटों को कम करने में मदद मिलती है। खर्राटों को दूर करने के घरेलू उपचार। पहला, दोस्तों इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है हमारा देसी गाय का घी। अपने वायु मार्ग को ल्यूब्रिकेट या चिकना करने के लिए आप सोने से पहले प्रत्येक नथुने में 1 बूंद गुनगुने घी को डालें। ये परमानेंट रूप से आपके खर्राटों को ठीक कर देगा और साथ ही आपको कई अन्य स्वास्थ्य लाभ भी देगा, इसीलिए कोई भी इसे यूज कर सकता है। दूसरा, सोने से 1 घंटा पहले 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर पिए। इससे गले की सूजन कम हो जाती है और ये एयरवेज को भी लुब्रिकेट करता है। तीसरा, सोने से 1 घंटा पहले गुनगुना हल्दी वाला दूध या पानी पिए, क्योंकि इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीसेप्टिक गुण खर्राटों को दूर करने और नींद की गुणवत्ता में सुधार करने में भी मदद करते हैं। 1 गिलास में 1 से 2 चम्मच हल्दी मिलाएं। चौथा, जैतून का तेल। 1 से 2 चम्मच जैतून का तेल ले और इसमें समान मात्रा में शहद मिलाएं। इसे अच्छी तरह से मिलाएं और कम से कम 1 महीने तक सोने से पहले इसका रोज सेवन करें। 5वां, पुदीने का तेल। 1 गिलास पानी में पुदीने के तेल की 2 बूंदे डालकर इससे गार्गल या कुल्ला करें। दोस्तों इस मिश्रण को निगले नहीं और अपनी नाक के निचले हिस्से में थोड़ा पुदीने का तेल लगाने से भी आपको राहत मिलेगी। छठा, विटामिन सी। ये साइनसेस को साफ करने, इम्यून सिस्टम की शक्ति को बढ़ाने और रेस्पिरेटरी हेल्थ को बढ़ावा देने में मदद करता है, जो खर्राटों को कम करता है। आप इसके लिए ऑरेंज या पाइनएप्पल का जूस पी सकते हैं। दोस्तों साथ ही विटामिन डी को कभी न भूलें। रिसर्च से ये भी पता चलता है कि नींद के अधिकांश विकारों में विटामिन डी मदद करता है और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये मुफ्त में मिलता है। इसीलिए धूप में बाहर निकलें और अपनी विटामिन डी की कमी को पूरा करें, क्योंकि सूरज की रोशनी की कमी हमारे नेचुरल बायोरिदम को डिस्टर्ब करती है, जिससे ये खर्राटे की समस्या होती है। 7वां, एंटी स्नोरिंग व्यायाम करें, जो आपकी गर्दन और गले की मांसपेशियों को मजबूत बनाने और गले में फैट एक्यूमुलेशन या संग्रह को कम करते हैं, जैसे कि प्राणायाम। आपको 3 महीने तक दिन में कम से कम 3 बार इन्हें करना चाहिए। दोस्तों रिसर्च से ये साबित हो चुका है कि ये खर्राटों को 36% और इनकी इंटेंसिटी या शक्ति को 60% तक कम करते हैं। दोस्तों और अंत में, अगर अपनी जीवन शैली में बदलाव करना और घरेलू उपचार का यूज भी काम न करे तो आप एक स्लीप डायरी रखें, जिसमें आप अपनी नींद से जुड़ी सभी डिटेल्स लिखें, जैसे कि सोने से पहले आपने क्या खाया पिया और क्या क्या किया, जिससे कि आपके खर्राटों की समस्या के रूट कॉज या मूल कारण को जानने में और उसका सही उपचार तलाशने में मदद मिलती है। अगर आपकी कंडीशन मामूली है तो घर पर ही आयुर्वेदिक घरेलू उपचार के माध्यम से आप उन्हें ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर वो सीरियस है तो एक एक्सपर्ट डॉक्टर की मदद लेने में ही समझदारी है। आधुनिक उपचार, इनमें सीपैप और यूपीपी खर्राटों या स्लीप एपनिया जैसे गंभीर मामलों के लिए सबसे कॉमन उपाय हैं, जिन्हें आपको सबसे अंतिम उपाय के रूप में लेना चाहिए। दोस्तों आशा है कि आज के इस वीडियो के जरिए आपको इस खर्राटों की समस्या से निपटने के कई नुस्खे सीखने को मिले होंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल आयुर्वेद आरोग्य औषधि को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल से जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद।